प्रबंधक का स्वागत और विदाई समारोह। जयपुर मंडल कार्यालय में पूर्व मंडल रेल प्रबंधक विकास पुरवार को विदाई और नए मंडल रेल प्रबंधक रवि जैन का स्वागत समारोह आयोजित किया गया। विकास पुरवार को स्मृति चिन्ह और माला पहनाकर सम्मानित किया गया। नए DRM रवि जैन ने पदभार ग्रहण करते हुए सेफ्टी, समय पालनता, यात्री सुविधाओं और संरचना विकास को प्राथमिकता देने की बात कही। मंडल अध्यक्ष सौरभ दीक्षित ने विकास पुरवार के कार्यों की सराहना की और रवि जैन से कर्मचारियों के हित में कार्य करने की उम्मीद जताई। आप देख रहे हैं आपका अपना न्यूज चैनल ढूंढाड़ी आवाज, आपकी आवाज सब तक।